एक गांव में अचानक एक बहुत बड़ा तोता आ जाता है। गांव वाले हैरान रह जाते हैं। एक चालाक आदमी तोते को जाल में फंसा लेता है और उसे लकड़ी के पिंजरे में बंद कर देता है। पिंजरे में बंद तोता भूख और डर से चिल्लाने लगता है। तभी आसमान से एक ताकतवर बाज उतरता है। बाज पिंजरे की सलाखें तोड़ देता है, तोते को बाहर निकालता है और दोनों गांव वालों से बचते हुए उड़ जाते हैं।